उशर कितनी पैदावार पर वाजिब है? उशर के मुतालिक तफसील से बताएं कि कितने किलो या कितने मन पर उशर वाजिब है। कुल पैदावार को 10 पे डिवाइड करें, जो जवाब आए वो उशर है। ठीक है ना, 100 मन अगर है पैदावार तो 10 मन जो है उसका उशर है। तो 50 मन अगर पैदावार है तो 5 मन उसका उशर है। वो ज़मीन जो बारिश के पानी से सैराब होती हो ज़्यादातर, यानी 6 महीने से ज़्यादा कुदरती पानी मिलता हो, बारिश का पानी उसको मिलता हो, ट्यूबवेल के ज़रिए 6 महीने से कम या बिल्कुल भी पानी ना देते हो, तो ऐसी ज़मीन पर उशर वाजिब है।